नमस्ते फ्रेंड, मेरा नाम है विश्वजीत और आप लोग देख रहे हो विश्वजीत टेक्निकल। ये सैमसंग का मोबाइल है। इसमें प्रॉब्लम है मीडिया का जो ऑडियो है वो काम नहीं करता है और ऐसे वो कुछ कॉल में काम करता है और मीडिया में खाली काम नहीं करता है। इसमें तीनों तरीके से मैं दिखाऊंगा। 100% वीडियो पूरा देखना, काम हो जाएगा। एक न एक से काम होगा ही होगा। हेलो, लाउड स्पीकर से चलता है, होता है आवाज़, ठीक है। और इसका ईयर स्पीकर जो है ना वो वर्क नहीं करता है और मीडिया भी वर्क नहीं करता है। तो भी मैं दिखाता हूँ। इसमें रिंगटोन जो है ना, रिंगटोन बजेगा लेकिन मीडिया और यूट्यूब वो सब नहीं चलता है। तो पूरा वीडियो देखो। मैं जो 3 तरीका बताने वाला है उसमें तीनों में से एक 100% आपके मोबाइल में होता ही होगा काम। पूरा वीडियो देखो। हाँ फ्रेंड, रिंगटोन बजता है, ठीक है, लेकिन अभी यूट्यूब का वीडियो चलाएंगे इसमें आवाज़ नहीं होगा। देखो আমার বাইকে তেল শেষ হয়ে যাচ্ছে কালীবাড়ি। আমি এখন তেল ভরবো কিভাবে আমি বুঝতেছি না। আমি ইসলামপুর থেকে আসতেছি, साइकिल ले আসতে হবে না। वॉल्यूम पूरा है लेकिन इसका ऑडियो जो है ऑडियो विश्वजीत দোকানে আছি, ঠিক আছে। तो इसको सॉल्व करेंगे। हार्डवेयर और सेटिंग तीनों ऑप्शन दिखाएंगे। तीनों में से अगर फॉलो करते हो एक एक करके तो 100% होगा ही होगा। इसलिए पूरा वीडियो वॉच करो, ठीक है। पहले मैं मोबाइल खोल लेता हूँ, हार्डवेयर से देखूंगा पहले, क्योंकि कस्टमर बताया था इसमें वाटर गया था, पानी घुसा था थोड़ा, तो इसलिए उसमें होता है नहीं होता है। हार्डवेयर से मैं देखता हूँ, उसके बाद जो सेटिंग से है वो बताऊंगा। तो इसमें अगर होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो जो दूसरा वाला जो 2 ऑप्शन और रहेगा वो दोनों से हो ही होगा 100%। तो पूरा वीडियो देखो फ्रेंड। अगर बीच में कोई दिक्कत आता है तो मुझे फ़ोन कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप कॉल या मैसेज कर सकते हो, ठीक है। इसमें पूरा गंदगी है, मतलब वो पानी के वजह से सल्फर जम गया था। मैं इसको क्लीन कर लेता हूँ, क्लीन करने के बाद बाकी दिखाता हूँ, ठीक है। तो इसको क्लीन कर लेता हूँ क्योंकि इसमें पानी के जाने की वजह से इसमें पूरा डैमेज हो गया है। तो इसकी वजह से भी ये जो मीडिया का प्रॉब्लम है हो सकता है, ठीक है फ्रेंड। तो मैं क्लीन कर लिया हूँ। अभी मैं लगा के चेक करके दिखता हूँ कि इसमें जो हम लोग का प्रॉब्लम था मीडिया का वो हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं, 100%। बाकी जो ठीक है 2 उसमें हो जाएगा 100%, ठीक है। मेरे द्वारा इन्फॉर्मेशन अगर ठीक लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और ठीक नहीं लगता है तो डिसलाइक करके जा सकते, कोई इश्यू नहीं। और साउंड कट गया, चलो ठीक है। मैं ऑडियो प्ले करता हूँ, ठीक है। ऑडियो हाँ देखो फ्रेंड, अरे देखो फ्रेंड ऑडियो चल रहा है, ठीक है। ऑडियो चल रहा है लेकिन इसमें आवाज़ नहीं है और वॉल्यूम तो घट गया। चलो वॉल्यूम को बढ़ा लेता हूँ। देखो फ्रेंड वॉल्यूम पूरा है लेकिन फिर भी ऑडियो काम नहीं किया, मतलब हार्डवेयर से ये बहुत ठीक हुआ नहीं, ठीक है। तो मैं अभी सेटिंग से दिखाऊंगा, 2 ट्रिक दिखाऊंगा, दोनों में से 100% एक तो काम करेगा ही करेगा। देखो रिंगटोन बजता है लेकिन मीडिया नहीं बजता है, तो वही मीडिया का जो इशू है मैं दिखाऊंगा। वीडियो कंप्लीट करना वीडियो फ्रेंड, ठीक है, ठीक है। 100% अपना जो प्रॉब्लम है मीडिया का वो सॉल्व ऑप्शन जो बताया और फिर भी नहीं होता तो मैं गया सॉल्व कर सकते, ठीक है। तो मैं कुछ सेटिंग में दिखाता हूँ मीडिया का फ्रेंड, कुछ भी नहीं है, कुछ नहीं है ऑडियो। चलो ठीक है, मैं दिखाता हूँ। सेटिंग साउंड और फर्स्ट वाला जो है उसको ऑन करते हैं, ऑन कर दिया। बैक थोड़ा नीचे, ये भी ऑन, इसको ऑन नीचे, डू नॉट डिस्टर्ब इसमें, फिर अलाउ मीडिया साउंड। काम हुआ नहीं इसमें, चलो फ्रेंड छोड़ो, मैं सॉफ्टवेयर अपडेट पे आ गया, ठीक है।
देखो फ्रेंड यहाँ पे अपडेट दिख रहा है, तो आपका मोबाइल में भी ये अपडेट शो करेगा, तो आप लोगों को अपडेट कर लेना है, ठीक है फ्रेंड। अगर अपडेट नहीं करोगी तो ये होगा नहीं, क्योंकि सैमसंग मोबाइल में ये अपडेट का प्रॉब्लम अपडेट आता है, तो अपडेट आप लोग नहीं करती हो तो ये दिक्कत होता है बहुत सारा सैमसंग मोबाइल में। तो अपडेट आता है तो अपडेट आप लोगों को कर लेना है, मैं भी कर लेता हूँ। हो गया फ्रेंड, ठीक है। अभी इंस्टॉल करो, कोई दिक्कत नहीं। तो इंस्टॉल मतलब दिक्कत नहीं होता, अपडेट करने से काम हो जाता है। तो मैं देखा हो तो अभी जो मीडिया का प्रॉब्लम था हुआ नहीं हुआ, ठीक है। मीडिया भी वर्क कर रहा है, ठीक है। तो 3 ऑप्शन में एक काम कर दिया हम लोगों को, ठीक है। मुझे तो इन्फॉर्मेशन अगर ठीक लगता है तो मेरे को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना फ्रेंड के साथ, क्योंकि ये शेयर करने से दूसरा बंदे किसी को फ्रेंड को ये जो प्रॉब्लम आएगा तो उसको सॉल्व कर पाएगा। तो हार्डवेयर वाला छोड़ दीजिए, सॉफ्टवेयर वाला जो सेटिंग वाला है वो उसमें से कर पाएगा, ठीक है। तो पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू।